CHSL 2020 के टाइपिंग टेस्ट जो आज हुआ 1 जुलाई 2022 को, इसमें जो परफॉर्मेंस आज का आपके एग्जामिनेशन हॉल में आपको फीलिंग्स हुआ उस पर ये चर्चा होगी। सबसे पहले तो मैं आरकेसी का अपना एक्सपीरियंस देता हूँ कि हम लोगों ने जो तैयारी की इस टेस्ट के लिए, उस टेस्ट का जो परफॉर्मेंस आज आपके टेस्ट एग्जाम में बोला, क्योंकि स्टूडेंट का परफॉर्मेंस जो होता है, जो वो मेहनत करते हैं और जो उन्होंने मेहनत किया, आज वो एग्जामिनेशन हॉल में उम्मीद है कि आपको देखने को मिला होगा कि आपका आरकेसी ने आपको किस तरीके से अपना टेस्ट करवाया। हम लोगों ने हर तरीके से आपके लिए रेडी किया, चाहे वो लाइव टेस्ट हो, मॉक टेस्ट हो, या हमारा एक 0.001% जो हम लोगों ने चांस लिया था ऑफलाइन का, वो भी हमने करवाया। ठीक है, उसके बाद जो लेटेस्ट इंस्ट्रक्शन आए कि हाँ पैराग्राफ का भी कुछ होंगे, उस पर भी हम लोगों ने टेस्ट करवाया ताकि हम लोग को कोई ऐसा प्रॉब्लम एग्जामिनेशन हॉल में ना हो। हम लोग किसी भी तरीके से इस एग्जाम को निकालना था और आज ये मौका हम लोग को मिला, जिसका कि हम लोगों ने देखा एग्जामिनेशन हॉल में अच्छा रहा हम लोग का परफॉर्मेंस। और उसके हिसाब से हम लोग ये सोच रहे हैं कि कैसा होगा आगे आने वाला दिन, कैसा होगा स्टूडेंट्स का फीलिंग्स। आगे जो लोग सोचेंगे 2021 के जो स्टूडेंट्स आएंगे उनके लिए ये एक उदाहरण होगा कि आरकेसी जो आपको सपोर्ट किया, जो आपके लिए मेहनत किया, और मैंने मेहनत में तो कोई कमी नहीं की, वो तो आप लोगों ने देखा, चाहे वो सुबह का 5 बजे हो, चाहे रात का 11 बजे हो या 12 बजे, मैं हर समय आप लोगों के लिए रेडी था और आपका पूर्ण सहयोग करा था ताकि आपका टाइपिंग निकल सके। क्योंकि ये टाइपिंग भी इतना आसान नहीं था जितना लोग सोच रहे थे कि हाँ चलो कर लेंगे। आज का जो परफॉर्मेंस और जो मैंने अभी तक का रीमर देखा है कि कमेंट आया है कि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि एक लाइन छोड़ दिए, या उनका बीच में लाइन छूट गया, या सपोर्टेड उनके कुछ कीबोर्ड में भी प्रॉब्लम आए। तो ये सब जो प्रॉब्लम आए एग्जामिनेशन हॉल में, कुछ स्टूडेंट के साथ ऐसा फील्स हुआ, तो उस चीज को हम लोगों ने पहले भी क्लियर किया था कि ऐसा प्रॉब्लम आपको आएगा, एग्जामिनेशन हॉल में कीबोर्ड की भी समस्या आती है। तो ये सब चीज को आपको मतलब कि एक्सेप्ट करना था कि एग्जामिनेशन हॉल में ऐसा होता है। उसके हिसाब से हम लोगों ने जो तैयारी की उसका आज हमें फल मिला, और हम लोग का एग्जामिनेशन हॉल में आज का टाइपिंग मेरे हिसाब से अच्छा गया है और बहुत लोगों का अच्छा गया है। मुश्किल से 1 या 2 या 3 लड़के ऐसे हैं जिन्होंने कुछ वैसे बताया कि सर हमारे साथ ऐसा समस्या हुआ। ओवरऑल जो परसेंटेज है, जो हमारा अनडिजर्व्ड का 7% और बाकी का जो 10% है, उसके हिसाब से जो परफॉर्मेंस आपने आज एग्जामिनेशन हॉल में किया है, उम्मीद है कि आपका टाइपिंग के एग्जाम पास करेंगे और आपका बेहतर होगा। तो मैं चाहता हूं कि इस वीडियो में आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करें कि आपको एग्जामिनेशन हॉल में क्या महसूस हुआ जब आप वहां इन किए, आपको वहां पे एग्जामिनेशन हॉल में वेरिफिकेशन हुआ, आप जब सेंटर पर सिस्टम आपको अलॉट किया गया, डेमो के दौरान क्या प्रॉब्लम हुई, डेमो के बाद जब आपका एक्चुअल वो ब्रेक करवाए, ब्रेक करने के बाद जो आपको वहां पे सिस्टम में टेस्ट मिला, तो ओवरऑल जो आपका परफॉर्मेंस आज एग्जामिनेशन हॉल में आपने दिया, आपने जो फील किया, वो क्वेरी मुझे इस वीडियो पे चाहिए ताकि और भी स्टूडेंट देख सके और भी स्टूडेंट अपने आप को अंडरस्टैंडिंग मिले कि हाँ आज के एग्जाम में ऐसा ऐसा हुआ। बहुत सारे स्टूडेंट हैं ऐसे भी जो कि हेजिटेशन के चलते नहीं लिखते हैं। तो मैं कहता हूं कि आप अपना हेजिटेशन तोड़िए और अपनी क्वेरी को यहाँ पे लिखें। हो सकता है कि आपके लिए कोई अच्छा कमेंट आ जाए, आपके लिए कोई पॉजिटिव बातें आ जाए। तो उम्मीद है कि आपका टाइपिंग अच्छा होगा, आपकी सोच अच्छी होगी, आपका मोरल बूस्टअप होगा और आप अच्छे से आगे के लिए सोचेंगे। क्योंकि देखिए टाइपिंग तो सबने दिया, सबका अच्छा गया होगा, किसी का खराब भी गया होगा, पर जो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस होता है वो आज दिखा होगा। तो मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो पे अपना वो एक्सपीरियंस शेयर करें, ठीक है। और आपको अगर कोई कमी लगी होगी कि हाँ आरकेसी में ऐसी कुछ कमी थी, तो आप उस पर भी बात कर सकते हैं। हमारा इंटरफेस आपको कैसा लगा, एसएससी का इंटरफेस कैसा था, इस पे जरूर जवाब दीजिएगा, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है। स्टूडेंट इसे बार बार कहते थे, बहुत सारे स्टूडेंट बोले थे कि सर आपका फॉन्ट बोर्ड छोटा है, नीचे का बॉक्स का उसको थोड़ा बड़ा कर दीजिए, या बहुत सारा बोले कि नहीं वो बड़ा है उसको छोटा कर दीजिए। तो ओवरऑल जो मैं जानता था कि स्टूडेंट जो बता रहे हैं वो दूसरे का देख के बता रहे हैं, पर मैं जानता था कि जो हमारा फॉन्ट का साइज
ऊपर के बॉक्स का छोटा, नीचे का बड़ा। ये एग्जामिनेशन हॉल में भी था और ये पिछले बार भी हुआ था। उसके हिसाब से हमने रेडी किया और आपको दिया। आपको जो भी कमेंट में अच्छा लगा वो आप अपना फीलिंग्स इस वीडियो में दीजिएगा। मैं आपका वेट करूंगा और आपके लिए मैं आपका जवाब भी दूंगा, क्योंकि आपका ये टेस्ट आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण था। थैंक्स फ्रॉम RKC।